मेरे प्रिय कवी विनोत कुमार शुक्ल की एक कविता बोलने में कम से कम बोलूं पेश है बोलने में कम से कम बोलूं कभी बोलूं अधिक्तम न बोलूं इतना कम की किसी दिन एक बार बार बोलूं जैसे कोयल की बार बार की कूक फिर चुप मेरे अधिक्तम चुप को सब जान लें जो कहा नहीं गया सब कह दिया गया का चुप पहाड, आकाश, सूर्य, चंद्रमा के बरक्स, एक छोटा सा टिम्टिमाता, मेरा भी शास्वत छोटा सा चुप गलत पर घात लगा कर हमला करने के सन्नाटे में मेरा एक चुप चलने के पहले एक बंदूक का चुप, और बंदूक जो कभी नहीं चली, इतनी शान्ती का हमेशा की मेरी उम्मीद का चुप बरगत के विशाल एकांत के नीचे समहाल कर रखा हुआ जलते दिये का चुप, भीड के हले में कुचलने से बचा या मेरा चुप अपनों के जुलूस में बोलूं कि बोलने को समहाल कर रखा हुआ का चुप, धन्यवाद